दुबई पुलिस के पास ऐसी कारें हैं जो किसी करोड़पति के कलेक्शन से कम नहीं लगती। यहाँ की पुलिस इस्तेमाल करती है बुगाटी वेयॉन, लैम्बोर्गिनी अवेंटाडोर, फेरारी, एफ एस्टन, मार्टिन 177। इनमें से कुछ कारें लगभग 400 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड तक जा सकती हैं, लेकिन सबसे दिलचस्प बात यह है कि इन कारों का इस्तेमाल सिर्फ अपराधियों को पकड़ने के लिए नहीं, बल्कि टूरिस्ट्स को आकर्षित करने और शहर की लग्जरी इमेज दिखाने के लिए भी किया जाता है। दुबई पुलिस की ये सुपरकार्स दुनिया भर में मशहूर है।